हाय फ्रेंड्स, मैं सुधीर कश्यप यूपी से सनी मोटर्स फरुखाबाद से। आज हमारे पास गाड़ी आई हुई शेवरलेट की सेल, जिसमें कि हमारी गाड़ी में एक्सीलेटर की प्रॉब्लम है। गाड़ी एक्सीलेटर नहीं ले रही है और गाड़ी स्टार्ट करने में स्टेप लाइट वगैरह भी आ रही है। तो चलते हैं हम गाड़ी के अंदर और आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं गाड़ी में क्या समस्या आ रही है। तो फ्रेंड, जैसा कि हम आ चुके हैं गाड़ी के अंदर और गाड़ी को हम स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं गाड़ी में क्या समस्या हो रही है। तो जैसा कि हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया और आप देख सकते हैं गाड़ी के आरपीएम जो कि 1200 दिखा रहा है। और हम एक्सीलेटर को भी देते हैं, ये एक्सीलेटर बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा है। जैसा कि देख सकते हैं आप, बिल्कुल एक्सीलेटर काम नहीं कर रहा है। और इसमें चेक लाइट का सिंबल भी बनकर आ रहा है। तो बने रहिएगा वीडियो के साथ और हम आप गाड़ी को स्कैन करके देखते हैं गाड़ी में क्या समस्या आ रही है। तो इसमें हमारा इसमें काफ़ी सारे फॉल्ट कोड आ रहे हैं, जिन्हें हम डिलीट करके देखते हैं इसमें कौन से प्रॉपर जो कमी का फॉल्ट है उसे देख करते हैं। तो हमारे गाड़ी को केवल यही 2 फॉल्ट कोड आ रहे हैं, कंट्रोल मॉड्यूल एनालॉग कन्वर्टर का और दूसरा इंजन ओवर बूस्ट सेंसर का आ रहा है। तो हम इसे बूस्ट सेंसर वगैरह इसके चेक करके वायरिंग चेक करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो गाड़ी में हमने स्कैनर लगाया, गाड़ी को स्कैन किया तो इसमें हमारे 2 फॉल्ट कोड आ रहे हैं, जो कि एक मैनिफोल्ड मैप सेंसर का, दूसरा कन्वर्टर का है जो कि साइलेंसर से संबंधित है, कंट्रोल मॉड्यूल एनालॉग डिजिटल कन्वर्टर का है। तो ये 2 फॉल्ट कोड आ रहे हैं। कोई हमारा एसी में रिपेयर हो चुका है। अब रिपेयर कर दिया, फिर लगा के गाड़ी में चेक करते हैं हमारा काम कंप्लीट होता है या नहीं होता है। चलिए हम गाड़ी में लगा कर इसे देखते हैं, फिटिंग करते हैं इसकी। प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं करता है। तो गाड़ी अभी हमारी ये स्टार्ट हो चुकी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसका एक्सीलेटर भी इसे रिपेयरिंग करने बाद एक्सीलेटर देखते हैं। तो अब गाड़ी हमारी एक्सीलेटर भी करने लगी है वर्क। ये देखिए, जो पहले एक्सीलेटर काम नहीं कर रहा था, हमारी गाड़ी एक्सीलेटर का काम ओके हो गया है। और चलिए हम स्कैनर में ट्रू कोड भी चेक करते हैं, फॉल्ट कोड वगैरह आपका वो आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो अभी हम जा रहे हैं स्कैन करने और गाड़ी प्रॉपर ओके है। बाकी ये फॉल्ट कोड भी क्लियर करके देख ही लेते हैं। तो नो ट्रबल कोड जैसा कि आप देख रहे हैं, वो गाड़ी हमारी एक्सीलेटर वगैरह काम बिल्कुल ओके हो गया है। ये हमारी गाड़ी थी शेवरलेट की सेल, जिसमें कि एक एक्सीलेटर की समस्या आ रही थी, गाड़ी एक्सीलेट नहीं कर रही थी।
तो अभी हम एक्सीलेटर देके गाड़ी देखते हैं, लेकिन एक्सीलेटर हमारी प्रॉपर लेने लगी है। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें।